मैं भी चल रहा था तो मेरे को कुछ वीडियो में थोड़ा सा कुछ ख्याल आया तो मैं वीडियो बना दिया। ये मेरी गांव की गलियां हैं। और मैं भी ना पहले पहले बहुत क्यूरियस होता था। थोड़ा थोड़ा हर एक आवाज़ प्रॉब्लम नहीं होती। एक चीज़ बताऊं, हर एक आवाज़ प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन आपको ऑब्जर्वेट करना पड़ेगा कहाँ पे किधर से आवाज़ आ रही है। अब छोटी छोटी चीज़ों को अब ये मत सोचना कि ये भी प्रॉब्लम है, ये भी प्रॉब्लम, ये सारी चीज़ें ठीक है, लेकिन आपको ऑब्जर्वेशन लेना पड़ेगा अपने गाड़ी का, क्योंकि गाड़ी आपकी है तो ऑब्जर्वेशन भी आप ही लोगे ना, कोई दूसरा तो नहीं लेगा। और एक चीज़ बता रहा हूँ, गाड़ी में कोई भी प्रॉब्लम होती है ना, वो सिर्फ ड्राइवर को ही पता लगती है। साइड में बैठे को ड्राइवर को पता नहीं लगती। इस सीट पे कोई बैठा होगा ना, उसको कुछ भी पता नहीं लगेगा किधर से क्या आवाज़ आ रही है। आपको नोटिस करना पड़ेगा कि कहाँ से क्या आवाज़ आ रही है। अभी देख लो, मैंने गियर लगाया और गियर में थोड़ा घिसने की आवाज़ आ रही है। ठीक है, घिसने की आवाज़ आ रही है ना, वो मुझे आ रही है, लेकिन को ड्राइवर को, मेरे फैमिली में किसी को नहीं पता, लेकिन ये मुझे पता है। और इसलिए मैंने आज गया था शोरूम पे, दिखवाया गियर का क्या समस्या है। आपको अपनी गाड़ी पे धीरे धीरे आवाज़ आएगी। न्यू ड्राइवर्स को नहीं आती, न्यू ड्राइवर्स में तो वो समझ ही नहीं होती। चलो ठीक है, बाय। खुशी का दिन है और आज जा रहा हूँ टाटा शोरूम। रीसा भाई, भाभी तो अभी जा रहा हूँ टाटा शोरूम, क्योंकि टाटा सियारा आई है, उसको देखना है मुझे। ये देखो, गांव में ये चलता है। तो टाटा सियारा आई है, उसको थोड़ा देख लेंगे। भाई हमारे गांव की गलियों में ना बच्चे बहुत खेलते हैं यार। तो टाटा सियारा देख लेते हैं, चलो आगे, और कुछ वीडियोस भी बन जाएंगे वहाँ पे आप सबके लिए बढ़िया सा। टाटा सियारा देखने का बहुत दिनों से मेरा इच्छा था, बहुत दिनों से। गांव में ना बहुत काम वगैरह चलते रहता है। गांव में ना एक्चुअली में जगह कम होती है, तो सब लोग अपना अपना काम निपटाते हैं जैसे तैसे। तो थोड़ा जल्दी में हूँ थोड़ा, क्योंकि शाम को लोग जैसे तैसे खाली होते हैं। शोरूम पे भी अभी दिखते हैं लोग बहुत ज़्यादा खाली होंगे।